औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सैयद हसन नकवी B-17 इस्लामाबाद ई ब्लॉक में अटक पेट्रोल पम्प के बिल्कुल साथ 27 नंबर प्लॉट में आज ये हम कच्चा कर रहे हैं। ये हमारा ग्राउंड +5 क्लियर हो गया है। 2 ग्राउंड हमने बैंक को दे दिए हैं और सेकंड फ्लोर थर्ड फ्लोर का आज हमारा कच्चा हो रहा है। हमारे 1 बेड और 2 बेड के अपार्टमेंट की जो है वो इलेक्ट्रिकल प्लम्बिंग की तैयारी मुकम्मल हो चुकी है और अब हम उसका कच्चा कर रहे हैं। उसके बाद वायर्स और सीलिंग का सिलसिला इस तरह जारी रहेगा। ये इसका फ्रंट एलिवेशन है, ये हमारी बैक साइड है। ये हमारी लेफ्ट वाली साइड है। ये हमारे प्लस्तर के लिए इठिए लगे हुए हैं। हमारा OTS वाटर प्रूफिंग की है। जहाँ भी हमारा OTS एंड हो रहा है उस जगह पर हमने वाटर प्रूफिंग की है। इसको सील किया है पाइपों को। कच्चे के ठीक हमने लगा दिए हैं। हमारा कच्चा जो आ रहा है वो अप्रॉक्सीमेटली 2 से 2.5 इंच आ रहा है। ये हमारा इसी की ड्रेनेज का पाइप है। ये हमारा 1 बेडरूम।
इलेक्ट्रिकल की ट्रे, ये हमारी इलेक्ट्रिकल की ट्रे, और ये हमारा चेंज का पाइप है। हमारी 2 साइडें हैं, दोनों को हमने डिवाइड किया हुआ है। दोनों OTS में चेंज के पाइप हमने गुजारा हुआ है। इसमें सारी लाइनें ड्रॉप हो रही हैं, ये कंटिन्यू ऊपर से नीचे। भाई ने हमसे काम करवाना हो, हमारा सेल नंबर है 0312 786 10 5, 0312 786 10 5।